अमेरिका की कई रियासतों में बर्फ के तूफान के बारिश मामूलाते जिंदगी शदीद मुतासिर हो गए। खराब मौसम के बारिश वाशिंगटन, मैरीलैंड और वर्जीनिया समेत 8 रियासतों में हंगामी अलर्ट जारी कर दिया गया। दूसरी जानिब बरतानिया में बर्फबारी के साथ सैलाबी सूरत हाल का भी सामना है। इंग्लैंड, स्कॉटलैंड और शुमाली आयरलैंड में स्कूल बंद हैं, जबकि बरतानिया में मजीद बर्फबारी और सैलाब की वार्निंग्स जारी कर दी गई हैं। जराये के मुताबिक कंसास सिटी में बर्फबारी का 32 साल रिकॉर्ड टूट गया है। टेक्सास से गल्फ कोस्ट तक दर्जा हरारत -10 डिग्री तक गिर गया है। रिपोर्ट में कहा गया है कि मैसूरी और कैंसास में हादसात में 6 अफराद हलाक हो गए हैं, वहीं लाखों अफराद बिजली से भी महरूम होकर रह गए हैं।